दिव्य जड़ी बूटियों के संदर्भ में आज आपको बताने वाले हैं बावर्ची के विषय में। इसको बाकुची बोलते हैं और ये लगभग आयुर्वेद का जानने वाला, आयुर्वेद में थोड़ी सी भी रुचि रखने वाला हर इंसान इस बात को जानता है कि ये जो बाकुची का पौधा है वह अद्वितीय औषधि है। इसका जो प्रयोग है वह अभूतपूर्व है। जिनको श्वास की परेशानी है, श्वास रोगों में बावर्ची का प्रयोग, यह आपने शायद कम सुना हो। यह बावर्ची का प्रयोग हम श्वास रोगों में कर सकते हैं, परंतु कम मात्रा में। लगभग 250 मिलीग्राम आप पाउडर को अदरक के रस में थोड़ा मधु मिला करके यदि आप सेवन करते हैं तो उससे निश्चित रूप से आपके श्वास रोग में लाभ होगा। इसका और भी बहुत अच्छा प्रयोग है। हम लोग हर रोज़ हवन करते हैं, बहुत सारे जड़ी बूटियाँ हम डालते हैं, उनमें से एक यह प्रमुख द्रव्य है। इसको हवन में डालने से ये ऐसा सुगंधित द्रव्य है कि चारों तरफ के वायुमंडल को शुद्ध करने के लिए आप बावर्ची का प्रयोग कर सकते हैं हवन के रूप में। यदि घर में आप हवन नहीं करते हैं, अग्निहोत्र नहीं करते हैं, तो जहाँ धुआं दिया जाता है, कई बार हम लोग गुग्गल या चंदन आदि डाल करके थोड़ी अग्नि जला करके धुआं देते हैं। जो धुआं दिया जाता है उसके लिए आप इस बावर्ची को पाउडर करके या बिना पाउडर करे भी आप चंदन और गुग्गलों दूसरे द्रव्यों के साथ बावर्ची को डाल करके आप उस जगह धुआं करते हैं। उससे जो बैक्टीरिया हैं, वायरस हैं या वायु की अशुद्धता है वो दूर होती है और इससे बहुत सारे रोगों से आप बच सकते हैं। इसीलिए धूनी के रूप में, एक अग्निहोत्र के रूप में बावर्ची का प्रयोग आप अवश्य करें।